चढ़ने में फिर दिक्कत होगा, चढ़ने में तो हालत खराब हो इसलिए इसमें सैंडल नहीं चलेगा ना, इसीलिए शूज चलता है इधर। आ जाइए। Check it out. Kala ko ya tera pe company है दिलाते जल्दी भी company अपनी में लसी
25 को निकलेंगे तब ना 26 को पहुँचेंगे। 22 चलो चश्मा दुकान खरीदना है। लिखा हुआ है चश्मा दुकान। दो कान, दो देखो दो कान। हेलो अभी बस हम आए वापसी पहुंचे हैं, मेरा का फोन करता